हेलो दोस्तों, तो आज हमको रूम हीटर की सर्विस करनी है। तो इसका मोटर जो जाम चल रहा था, फ़ैन नहीं चल रहा था इसका, तो अभी हमने इसका मोटर खोल दिया है। मोटर को सबसे पहले लुब्रिकेट करना है हमको विद द हेल्प ऑफ ऑयल। देन उसके बाद हमारा रोटर बिठाना है। रोटर को इस तरह से बिठाएं आप। देन उसके बाद रोटर की केप आ जाएगी। देन उसके बाद आ जाएगा हमारा बोल्ट इस तरह से बिठाना है। देन उसके बाद हमारा जो बोल्ट बैठ जाएंगे, उसके बाद कस देनी है हमारे बोल्ट। देन उसके बाद आ जाएगी हमारी फ़ैन। तो फ़ैन लगा दिए हमने, उसके बाद आ जाएगा 8 या 10 नंबर बोल्ट। तो हमारा